आप YouTube चैनल बनाना चाहते हो बिना अपना चेहरा दिखाए, तो ये 24 आइडियाज आपको YouTube किंग बना सकता है AI टूल्स के साथ। फर्स्ट है मोटिवेशनल वीडियोस। इसमें इमेजेस, वॉइस ओवर और म्यूजिक, बस इतना चाहिए होता है। टूल्स हैं इसके लिए Pictory.ai वीडियो फ्रॉम टेक्स्ट, 11 Labs AI वॉइस ओवर के लिए, Pixabay Pexels इमेजेस और वीडियोस के लिए। सेकंड है टेक टूल्स एंड एप्स गाइड। बिना फेस का स्क्रीन रिकॉर्ड करो, AI टूल्स या एप्स दिखाओ। टूल्स हैं OBS स्टूडियो स्क्रीनिटी स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए, CapCut Vid.io वीडियो एडिटिंग के लिए। थर्ड है व्हाइट बोर्ड एनिमेशन। टूल्स लाइक डूडली या रेंडर फॉरेस्ट से कार्टून्स बनाओ। टूल्स हैं डूडली एनिमेकर, रेंडर फॉरेस्ट, ड्रैग एंड ड्रॉप एनिमेशन मेकर के लिए। फोर्थ है गेमिंग। स्क्रीन पे गेम प्ले हो, वॉइस ओवर हो या म्यूजिक, फेस जरूरत नहीं है। टूल्स OBS स्टूडियो, Metal.tv रिकॉर्ड गेम प्ले, एडोब ऑडिशन, ऑडासिटी वॉइस क्लैरिटी के लिए। फिफ्थ है AI वॉइस ओवर शॉर्ट्स। AI से आवाज लो, वीडियो बनाओ एकदम क्लीन। टूल्स है 11 Labs, Play.hp वॉइस क्लोनिंग, Pictory.ai वीडियो जनरेशन के लिए। सिक्स्थ है लग्जरी मोटिवेशन। कार्स, मेंशंस, क्विटोस, स्लाइड शो और डीप वॉइस ओवर। टूल्स कैनवा प्रो, फ्लेक्स क्लिप, स्लाइड शो मेकर, 11 Labs, Love.ai रिच वॉइस ओवर के लिए। सेवेंथ है स्टडी म्यूजिक, लोफी बीट्स। आप म्यूजिक अपलोड करो प्लस एनिमेशन या विजुअल्स डालो। टूल्स Lalal.ai क्रिएट म्यूजिक स्ट्रीम्स, Pixabay म्यूजिक, कॉपीराइट फ्री बीट्स, रेंडर फॉरेस्ट एनिमेटेड विजुअल्स के लिए। एट्थ है स्पेस एंड साइंस फैक्ट्स, वॉइस ओवर प्लस इमेजेस और फुटेज फ्रॉम नासा एक्सेट्रा। टूल्स नासा इमेज लाइब्रेरी, रियल फुटेज, पिक्टरी इन वीडियो एडिट विद वॉइस के लिए। नाइन्थ है कुटोस चैनल, डेली कुटोस इमेजेस प्लस साउंड, कंसिस्टेंट व्यूज के लिए। टूल्स है कैनवा, कुटोस कवर, क्विक डिजाइन, 11 Labs वॉइस ओवर। 10th है पॉडकास्ट क्लिप, जूम ऑन गेस्ट फेस या ब्लैक स्क्रीन, अपना फेस मत दिखाना। टूल्स डिस्क्रिप्ट पॉडकास्ट एडिटर, Headliner.app फॉर पॉडकास्ट ऑडियोग्राम्स। 11th है फेसलेस डॉक्यूमेंट्री, वॉइस ओवर प्लस फ्री फुटेज, स्टोरी टेलिंग स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। टूल्स Pexels मिक्स किट, B-roll, पिक्टरी, इन वीडियो असेंबल्स एवरीथिंग, ChatGPT। 12th है लग्जरी पॉडकास्ट, रिव्यूज टेक्स्ट ओनली, वेबसाइट स्क्रीन प्लस प्राइस, टेक्स्ट और वॉइस ओवर के लिए। टूल्स हैं लूम, OBS स्क्रीन कैप्चर, CapCut, डेस्क्रिप्ट एडिटिंग एंड वॉइस। तो भाइयों AI टूल्स का यूज करो, स्मार्ट काम करो और बिना फेस दिखाए YouTube पे कमाओ, ग्रो करो। और अगर ऐसे और वीडियोस चाहिए हो तो AI करो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो।